तो ये है तेज पत्ता, जिसे हम ज्यादातर अपनी किचन में इस्तेमाल करते हैं। क्या आपको पता है आप तेज पत्ते के पौधे को अपने गार्डन में भी लगा सकते हैं? जैसे कि यहाँ पर मैंने अपना तेज पत्ते का पौधा लगाया हुआ है, इसे मैंने 12 इंच के गमले में लगाया हुआ है और ये एक एवरग्रीन पौधा है। तो तेज सर्दी को छोड़कर आप किसी भी मौसम में इसे लगा सकते हैं। आप इसे सीड से भी ग्रो कर सकते हैं या फिर इसका छोटा प्लांट भी लेकर आ सकते हैं। और जब भी इसके पत्ते इस तरह मैच्योर हो जाए तो आप इसे डायरेक्ट इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इस तरह इसके पत्तों को सुखाकर बाद में भी इस्तेमाल कर सकते हैं।